हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आई होप सब लोग आप ठीक होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा कि RJ45 कनेक्टर कैसे बनाते हैं। हो सकता है कुछ लोगों को पहले से बनाना आता हो, लेकिन कुछ लोग इस फील्ड में नहीं हो सकते हैं। जिसको कंप्यूटर नेटवर्किंग की नॉलेज होगी उसको तो शायद बनाना आता होगा, और जो लोग इस चीज़ में नए हैं उनके लिए आज ये वीडियो वेरी हेल्पफुल है। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप बना सकते हैं RJ45 कनेक्टर। RJ45 कनेक्टर बनाने के लिए आपके पास लैन केबल, कनेक्टर, RJ45 कनेक्टर, ये कनेक्टर होता है, और एक क्रिम्पिंग टूल होना चाहिए। क्रिम्पिंग टूल से अपनी अच्छी वायर को प्रॉपर तरीके से इसको छील ले। मैं अपनी टूल से कट कर लेता हूँ। मैंने इस तरीके कट कर लिए, इसको प्रॉपर छील लेता हूँ। छीलने के बाद प्रॉपर वेस्टेज को आप कट कर दें। इसकी क्या कलर कोटिंग होती है मैं इसको डिस्प्ले पर आप दे दूँगा। इन वायरों को प्रॉपर स्ट्रेट कर ले, सीधा कर ले। ये हो चुकी है हमारी वायर सही से। इसको क्या करना है, सबसे पहले आपको कौन सा कलर लगाना है, सबसे पहले लगाना है वाइट ऑरेंज। फिर उसके बाद आपको लगाना है वाइट ग्रीन के बाद आपको लगाना है ब्लू, फिर लगाना है वाइट ब्लू, फिर आपको लगाना है ग्रीन के बाद आपको लगाना है वाइट चॉकलेटी, फिर चॉकलेटी। इसको वायर को स्ट्रेट करने के बाद इसको प्रॉपर तरीके से कट कर दे सीधा। मैंने कट कर दिया। कट करने के बाद आप इस तरीके को कनेक्टर को रखना है और ऐसे करके अंदर प्रेस कर देना है वायर को। ये देख लें अच्छे से बैठ जाए। अच्छे से बैठने के बाद अपने क्रिम्पिंग टूल में वायर को डालने कनेक्टर को डालें और इसको हल्का सा प्रेस करें तब तक प्रॉपर बैठ ना जाए। मेरी वायर प्रॉपर बैठ चुकी है। ऐसे ही RJ45 कनेक्टर बनते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस।